लाखों रुपए बच सकते हैं आपके बस इस 1 मिनट की ट्रिक से। इसके लिए आपने कोई भी इस तरह का खराब बल्ब ले लेना जो वर्किंग कंडीशन में नहीं होना चाहिए और इसे ऊपर से इस तरह से खोल लेना है और कोई भी इस तरह की वायर का टुकड़ा ले लेना और इसे इस तरह से मोड़ लेना और कैंची या किसी भी चीज की मदद से दोनों साइड से इस तरह से छील लेना। बल्ब को होल्डर में इस तरह से लगा देना और वायर इस तरह से चेक करना है। जिस भी एलईडी पर ये बल्ब जलेगा इसका मतलब एलईडी खराब है। जैसे यहाँ पर ये वाली एलईडी खराब है तो इसे फिक्स करने की जरूरत है। याद रखने के लिए मार्कर की मदद से इस पर एक निशान बना लेना और बल्ब को होल्डर में से निकाल लेना और प्लास की मदद से खराब वाली एलईडी को खींचकर बाहर निकाल लेना। एल्यूमिनियम को ले लेना जो हर घर की किचन में इजीली मिल जाता है। कैंची की मदद से इस तरह से इसका छोटा सा टुकड़ा काट लेना और इस टुकड़े का भी छोटा सा टुकड़ा और काट लेना जो एलईडी में फिट हो सके। बल्ब लेकर इस एल्यूमिनियम फॉइल के टुकड़े को खराब एलईडी पर चिपका देना और इस तरह की इलेक्ट्रिसिटी वाली टेप लेकर इसका भी छोटा सा टुकड़ा काट लेना और इस एल्यूमिनियम फॉइल पर इस तरह से लगाकर बिल्कुल अच्छे से चिपका लेना। ध्यान रखें टेप लगाने में आपने बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी। और अब इस बल्ब को टेस्ट करके देखते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर कर देना और ये देखो बल्ब फिर से काम